इसका काफ़ी जहरीला पौधा है यार। जो वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर होते हैं वो लोग यहाँ पर बर्ड्स की फ़ोटोज़ लेने पर मैं जाता हूँ तो एक खूबसूरत याद लेकर जाऊँगा। पानी है बिल्कुल बर्फ़ की तरह, एकदम ठंडा है, चिड़ियों की चहचहाहट। हेलो दोस्तों, तो आज के वीडियो में हम पूरे घने भरे जंगल में एक झरने की खोज पर निकल चुके हैं और जंगल में कुछ किलोमीटर के सफ़र में एक झरना है। उस वाटरफॉल को हम तलाश करने निकल चुके हैं। मेरे साथ 3 लोग और हैं, तो चलते हैं इस खूबसूरत रास्ते को ट्रैक करते हुए। और ये जो रास्ता है पैदल ट्रैकिंग है। इस पैदल ट्रैकिंग के ज़रिए ही उस झरने तक पहुंचा जाया जा सकता है। हाँ, ये नहीं है। इस घने जंगल में और ये पैदल सफ़र, पैदल ट्रैकिंग करते हुए उस वाटरफॉल की तरफ जाना अपने आप में ही एक खूबसूरत सफ़र है। तो कैसा होगा वाटरफॉल पर जाने के बाद पता चलेगा कैसा है। और हम में से मुझे पता है एक कैसा खास होगा। बात ये, हम में से अभी तक कोई वहां नहीं गया है, बस हमने सिर्फ उसके बारे में सुना है और हम इस रास्ते पर चल पड़े हैं। एक पहाड़ होगा, ऊपर से पानी गिर रहा होगा, बस इतना ही। हाँ। अरे तो यार उसका स्ट्रक्चर कैसा होगा, बहुत ह्यूज लेवल पे होगा। इसे किसी ने नहीं देखा है, सब उसका पहली बार जा फॉल्स रहे हैं, कैसा ठीक है? होगा, बस खाली एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि किस तरह होगा। इमेजिनेशन तो कर ही सकते हैं ना। हाँ। हमारे ख्यालों में लग रहा है कि कुछ अच्छा देखने को मिलेगा, वहीं जाकर पता चलेगा क्या है वो। और ये जो पैदल हमारा सफर होगा ऑलमोस्ट 2 किलोमीटर का होगा। हाँ, 2 किलोमीटर तक हमें पैदल ही चलना पड़ेगा इस घने जंगल के अंदर। और ये जंगल इसलिए भी फेमस है, यहाँ पर जो वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर होते हैं वो लोग यहाँ पर बर्ड्स की फोटोज लेने आते हैं। और यहाँ पर इस जंगल में ऐसा कहा जाता है कि बर्ड्स की जो स्पीसीज है बहुत ज़्यादा है यहाँ पर। ओ, वाटरफॉल मिल गया हमें। जोक सपाट, ये वाटरफॉल नहीं है, ये कोई ऊपर से पहाड़ों से कहीं से ये पानी आ रहा है। देखो, जैसा कि मैंने कहा था, कुछ लोग यहाँ पर हैं जो वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी करते हैं और उनके पास हाथों में बड़े बड़े कैमरे हैं और वो लोग बर्ड्स की फोटोज वगैरह ले रहे हैं। भाई कहाँ से आप लोग कहाँ से? वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल से? काफी दूर से आ रखे हो यार आप लोग। तो वेस्ट बंगाल में तो उधर भी तो बहुत बड़े बड़े जंगल हैं। अच्छा, तो इसके बारे में पढ़ा होगा ना आप लोगों ने? हाँ। ये भाई लोग भी इस जंगल के बारे में पढ़े हैं और उसके बाद यहाँ पर आए हैं। चेहरे पर ठंडी हवाएं पड़ रही, इससे पता चलता है कि वाटरफॉल करीब में है। यहाँ पर एक छोटा सा पॉन्ड दिखाई दे रहा है, बट इसमें पानी बहुत कम है, पानी का लेवल इसमें बहुत कम है। और उधर से एक नाली से एक पानी आ रहा है, जो वहाँ पहले दिखाया गया था, वो पानी इस पॉन्ड में आता है। चलो आगे चलते हैं। तो जहाँ से हमने एंट्री किया था, जो इस ट्रैकिंग के लिए जिस फॉरेस्ट गार्ड ने हमारा टिकट काटा था यहाँ पर आने के लिए, एक पास होता है, तो उन्होंने हमें बताया था कि आप ग्रीन डस्टबिन को फॉलो करते हुए जाना और आप उस वाटरफॉल तक पहुँच सकते हैं। और जैसा कि यहाँ देख सकते हो, ये ग्रीन डस्टबिन यहाँ पर नज़र आ रहा है। इसका मतलब हम सही ट्रैक पे जा रहे हैं। ये पॉन्ड आप करीब से देख सकते हैं, काफ़ी गहराई में है। अगर ये पानी भरा होता तो अगर रेनी डेज में यहाँ पर हम आए तो जितना ये गहराई में है, इतना पूरा पानी यहाँ पर भरा हुआ मिलेगा हमें। काफ़ी ज़्यादा यहाँ से गहराई है इस पॉन्ड की। से ऐसी जगह पे आने के बाद ऐसा फील होता है कि हम यहीं पर रह जाएं और घर वापस ना जाएं। क्या नहीं है यहाँ पर, सुकून, चिड़ियों की चहचहाट और ये पॉन्ड्स, ये ऊंचे ऊंचे पहाड़, ये हरे भरे ऊंचे ऊंचे पेड़। कैसे कोई चाहेगा इतने खूबसूरत जगह पे आके और यहाँ से जाए।
और अगर यहाँ से अगर मैं जाता हूँ तो एक खूबसूरत याद लेकर जाऊँगा। ये ग्रीन डस्टबिन एक सिग्नल हमें मिल चुका है। भैया वाटरफॉल कितनी दूर होगा? अभी है यार करीब 500 मीटर और। अच्छा 500 मीटर, ओके थैंक यू। 500 मीटर और अभी बचा हुआ है। बाकी ये डस्टबिन सिग्नल है, जहाँ ये डस्टबिन एंड हो जाएगा वहाँ पर पूरे रास्ते वाटरफॉल में हमें सबसे मिल अच्छा जाएगा। चीज यही है। मतलब जहाँ भी जाओ कोई खाते पीते रहेगा आराम से पूरा इसमें डाल सकता है। हाँ माउंटेन साफ सुथरा रहेगा। ये बात बिल्कुल सही कही तुमने। पूरे ट्रैकिंग में जगह जगह पे डस्टबिन लगा हुआ है। कोई अगर कुछ खाए पिए तो डस्टबिन में अपना पैकेट डाल दे, रैपर्स डाल दे, कोई भी गंदगी नहीं होगी। वाटरफॉल करीब ही है, आने वाला है। और ऐसा महसूस हो रहा है आगे से बहुत ही ज़्यादा ठंडी हवाएं आ रही है। जो चेहरे पर ठंडी हवाएं पड़ रही है, इससे पता चलता है कि वाटरफॉल करीब में है। कुछ भाई यहाँ पर नीचे हैं जो शूट कर रहे हैं। हो, इस पेड़ ने तो रास्ता ही बंद कर दिया है। अबे शूटिंग कर तो रहे हैं वो। हाँ वो हाँ, गाने में डालेगा पता है तेरे को। ऐसे डाल देगा वो। वीडियो बना रहा है वैसे डाल देगा। ओए आजा। वो हेलो हाँ सर, क्या मेरे लिए? पकड़ो ना। ओ थैंक यू, मेरे लिए स्वीट से फ्लावर। चलते चलते काफ़ी थक गए। और 500 मीटर तो उस भाई ने बोला था, लेकिन हम बहुत आगे तक आ चुके हैं। अभी तक कोई ऐसे आसार नहीं मिले कि अभी झरने तक हम पहुंच चुके हैं। ओ भाई, आराम की ज़रूरत है मुझे यार। हाँ तुम जिम करो और मैं आराम कर रहा हूँ। थकान हो गया यार चलते चलते। वैसे रास्ता काफ़ी कठिन है ये, अगर आप गौर करें तो। ये सामने इधर को ये पहाड़ है, काफ़ी ऊंचे पहाड़। और ये सामने भी काफ़ी ऊंचे पहाड़ जिनमें पेड़ लगे हुए हैं। और ये जो रास्ता है, ये रास्ता आप देख सकते हैं, ये पहाड़ों से ढाल को रास्ता है। ये देखो कितना ढाल है। और ये पेड़ के ऊपर चढ़ता हुआ बालक। अरे मस्त उधर देखो ना आसमान। ये पहाड़, ये रास्ते में पेड़ बहुत गिरे हुए हैं। जब तेज से आंधियाँ आती है तो ये सूखे पेड़ जो होते हैं, या फिर जो पेड़ ज़्यादा एक तरफ लचीले होते हैं, वो अक्सर गिर जाते हैं तेज आंधियों में। ओ, ये कौन सा कांटेदार पौधा था? पता नहीं कौन सा पौधा था ये। इसका काफी जहरीला पौधा है यार ये। ये देखो, ये कैसा जहरीला पौधा है। बहुत ही ज़्यादा पेन हो रहा है। देखो ये कैसा जहरीला पौधा है, इसमें कांटे बहुत लगे हुए हैं। तो भाई कभी आओ तो इससे बच के चलो। कितने ज़्यादा विशाल चट्टान है ये पहाड़ों की। कुछ भी कहो, रास्ता जितना भी ज़्यादा दुर्गम, जितना ज़्यादा कठिन, उतना ही ज़्यादा एडवेंचर, उतना ही ज़्यादा मज़ा। देख रहे हैं इधर सारे ये पत्थरों के टुकड़े जो ऊपर से टूट कर आए हुए हैं। इस चट्टान को देखो। इन पत्थरों को एक बात देखकर तो साफ जाहिर होता है कि बरसातों में जब बारिश खूब ज़्यादा होता है, इस सारे पहाड़ों का पानी बहकर और इसी रास्ते पानी नीचे ढाल को निकलता हुआ जाता है। दैट साउंड लाइक वाटरफॉल। इसका मतलब हम करीब ही हैं। हम वाटरफॉल के करीब हैं। वाटरफॉल का जब आवाज़ इतनी दूर तक हमें सुनाई दे रही है तो मन में एक्साइटमेंट बढ़ गई। और थकान सारी हमारी दूर अपने आप होने लगी। मेरे जो साथी हैं वो काफ़ी आगे तक चले गए। वो आप देखो कितनी तेज़ आगे भाग गए।
अगर मैं एक जगह चुपचाप खड़ा हूँ तो इसमें आवाज़ें सुनाई देंगी। ये वाटरफॉल की आवाज़ है। थोड़ा ध्यान से, हाँ, रास्ता बहुत ख़तरनाक है और बहुत ही ज़्यादा कठिन रास्ता है, क्योंकि यहाँ से गिरने का मतलब है कि काफ़ी इंजरी काफ़ी ज़्यादा हो सकती है। आराम से देखना। अरे नींद, नीचे चलो, नीचे मेन पोजीशन पे। गंगा बोल के छोटी गंगा में नहला दिए। साउंड तो काफ़ी ज़्यादा है, आगे देखते हैं कि वाटरफॉल है कैसा। तो इसका साउंड जो है वो बहुत ज़्यादा है और रास्ता भी काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है। चलो, तो दोस्तों कितने खतरनाक रास्तों से गुजर के यहाँ पर पहुँचना होता है। अगर एक भी पत्थर यहाँ पर खिसका तो समझ लो नीचे गए। तो फाइनली ये वही वाटरफॉल है जिसके लिए हम इतनी लंबी दूरी तय करके आए हैं। काफ़ी ज़्यादा साउंड है यहाँ पर और शायद मेरी आवाज़ भी सही से रिकॉर्ड नहीं हो रही है इस वाटरफॉल के आवाज़ के सामने। फाइनली जीत गया तुम दोनों। क्या कहना है फिर पहुंचने के बाद इतनी दूर? बहुत खूबसूरत लग रहा है। अमित, कुछ कहेंगे इस नज़ारे को देख कर? देखेंगे तो इधर खाई बहुत ज़्यादा है। ये खाई बहुत ही ज़्यादा गहरी है। ये आसमान, ये चारों तरफ पहाड़। देख सकते हैं गाइस, यहाँ पे इन लोग बाहुबली वाला शूटिंग चल रहा है कच्चे में। अरे वो तेरे रिकॉर्ड कर रहा हूँ। फाइनली हमारा नहाना हो गया। तो ये तीनों लड़के मेरे साथ नहा कर ही अभी खड़े हैं ये लोग। और एक बात है, ये जो वाटरफॉल का पानी है इतना ज़्यादा ठंडा था, बिल्कुल। मैं थोड़ा करीब जाकर दिखाता हूँ। ये जो वाटरफॉल का पानी है बिल्कुल बर्फ़ की तरह एकदम ठंडा है। इतना ज़्यादा ठंडा है ये पानी। और ऐसे कहते हैं लोग, ये जो पानी है पेड़ों की जड़ों से आता है, जड़ी बूटियों का पानी, तो इसमें काफ़ी ज़्यादा बीमारियों से शिफा, यानी कि बीमारियों से छुटकारा काफ़ी ज़्यादा मिलता है इस पानी में। तो हम सब अभी इस पानी में अच्छे से खूब नहाए हैं और यहाँ गिरने का खतरा भी बहुत ज़्यादा है। मैं करीब से इस वाटरफॉल को आप लोगों को दिखा रहा हूँ। ये पानी सब निकल के गड्ढे में जा रहा है। ये पहाड़ के एकदम बर्फ में जहाँ नीचे पानी सारा जा रहा है।
ये शूज़ मेरे सारे भीग गए इस वाटरफॉल को दिखाने की वजह से। मैं जा रहा हूँ थोड़ा नीचे, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ इसका नीचे का एरिया कैसा है। ये इसका नीचे का एरिया, यहाँ पर पेड़ों के नीचे से हम घुस कर नीचे जाएंगे कहाँ तक ये पानी एक्टिव होके जाता है वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। यहाँ कुछ बिस्लरी के बॉटल वगैरह पड़े हुए हैं इधर। और ये जो हमारा वाटरफॉल वो वहाँ चला गया, जिसे मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पर कुछ लोग यहाँ पर जो चाय वगैरह बना के पीते हैं यहाँ पर, ये देख सकते हैं यहाँ पर आग जलाया हुआ है और ये इधर मिल्क के पैकेट्स हैं। अब इससे ज़्यादा दूर तक पीछे मैं नहीं जा सकता, पर इससे ज़्यादा मैं जाऊँगा तो काफ़ी खतरनाक हो सकता है मेरे लिए पीछे जाना। ये चारों तरफ से आप लोग व्यू देख सकते हो, ये इसके चारों तरफ का व्यू है। और भाई कहाँ से? I don't know कौन सा एरिया बताया उसने, मुझे कुछ समझ नहीं आया। मैं वापस को जा रहा हूँ और अब यहाँ से थोड़ी देर में निकल जाएंगे घर के लिए। काफ़ी खतरनाक रास्ता है, काफ़ी सावधानी से यहाँ पर कदम रख कर करना पड़ता है, मैं कभी भी खतरा हो सकता है। ये जो क्या कहते हैं, चलें? हाँ हाँ चल रहे हैं अभी, आप चलते क्या हैं हमारे कहते हैं? नेक्स्ट डेस्टिनेशन पे। चलो पहला डेस्टिनेशन ये रहा हमारा बैग। अब ये ऊपर चढ़ना बड़ा मुश्किल है, काफ़ी ज़्यादा ऊंचाई में है रास्ता। अभी यहाँ से चढ़ना होगा हमें। कुल मिलाकर ये जो जर्नी रही हमारी फुल एडवेंचर जर्नी रही। क्यों, क्या कहते हैं तुम लोग? एडवेंचर से भरा हुआ। फुल एडवेंचर से ना मज़ा आ गया, एफर्ट ज़्यादा लगा है। यहाँ पर आने के लिए ओनली 10 रुपीज़ पर पर्सन का टिकट लगता है और कुछ नहीं, जो कि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को जाता है ये पैसा। एक तो जैसे जैसे हम हाइट की तरफ हिल में ऊपर एरिया में आते जाते हैं, वहाँ पर एयर की स्पीड ज़्यादा होती है लेकिन ऑक्सीजन लेवल कम होता है, इसीलिए थकान और प्लस ऑक्सीजन लेवल कम, तो हमारी सांसें फूलने लगती है जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं। थकान नहीं हो रही है? हालत नहीं देख के लगा। हाँ बाल वाले भाई, थकान नहीं हो रही है? हैं? खुला है। सभी की सांसें फूल चुकी है।
यहाँ पे पहले दम भर खाएंगे, पानी है। गिरना नहीं भाई, ध्यान से। हो, भाग कर चलो, अपने मेन ट्रैक पे जल्दी से पहुंच जाते हैं, वरना ये थकान होती ही रहेगा। दोस्तों, हम मिलेंगे फिर किसी और वीडियो में, तो इस वीडियो को लाइक करो और इस चैनल से जुड़ो। आगे और भी बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस मेरे इस चैनल पे आते रहेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।